ये मेरी स्टैंडर्ड 350 यूसी है। मैं जब कंपनी की सारी फ्री सर्विस ख़त्म हो गई, वो लोग तो लिक्विड गन करके आता है मोबिल, उसका यूज करते हैं। और वो भी आप ध्यान नहीं देंगे तो कभी 2 ही लीटर डालते हैं, कभी 2 लीटर 100 ml, कभी 2.25 लीटर। कंप्लीट करके वो डालते नहीं, उसमें बचा लेते हैं। जब भी आप सर्विसिंग कराएं फ्री वाली, आप ध्यान रखिए वो मोबिल कितना डाल रहे हैं, उनका गेज चेक करिए। उनका जो नापने का बर्तन होता है उसमें ml चेक करिए, उसको फुल करवा के ही फिर अपनी गाड़ी में मोबिल को फिल करवाइए। मैंने ऑनलाइन अमेजन से 2 बार मोटुल का मंगाया हुआ है, वो करीब 800 750 में पड़ जाता है। उसको मैं 2 बार यूज कर चुका हूँ। मैं हर 2,500-3 हज़ार पे अपनी बाइक का मोबिल चेंज करवा देता हूँ। लिक्विड गन से मोटुल तो ठीक है, थोड़ा सा उसका ग्रेड फ़ोटो में पड़ा हुआ है, आप देख लीजिएगा, मैंने वही मंगवाया था। उसके बाद मैं पिछले 2 बार से कैस्ट्रॉल का पावर वन यूज कर रहा हूँ। उसका रिस्पांस मुझे लिक्विड गन और मोटुल से दोनों से ही बहुत अच्छा लगा है। जब भी आप सर्विसिंग में आउटडोर सर्विस कराएंगे तो मेरी राय में तो आप हमेशा कैस्ट्रॉल का पावर वन यूज करिए। पूरा 2.5 लीटर डाल दीजिए गाड़ी में। जब आप ऑयल फिल्टर चेंज कराते हैं तो 50-60 ml वो भी कंज्यूम कर लेता है, तो पूरा डिब्बा ही आप डाल दीजिए 2.5 लीटर का, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, गर्मी में भी गाड़ी सही रहेगी। लिक्विड गन से मोटुल भी सही है, मोटुल से अच्छा कैस्ट्रॉल का पावर वन है। जब आप इसको डलवाएंगे आपकी गाड़ी की स्टार्टिंग भी इम्प्रूव होगी। चूँकि स्टैंडर्ड मॉडल है इसलिए इसमें सेल्फ नहीं होता, ये किक से ही स्टार्ट होती है, इजी वे में स्टार्टिंग हो जाती है। जब आप इसको अपनी बाइक में सर्विसिंग में डलाएंगे कैस्ट्रॉल का पावर वन, आपको एक भारी सी धमक लगेगी गाड़ी में। थोड़ी बहुत जो टैपिड नॉइज रहती है वो भी डिक्रीज होगी। जब आपका इंजन हीटअप कर जाएगा वो थोड़ी स्लो हो जाएगी। वैसे भी टैपिड नॉइज तो रॉयल एनफील्ड की कॉमन सी बात है। ये देखिए थोड़ी बहुत आती रहती है, लेकिन कैस्ट्रॉल पावर वन में थोड़ी सी डिक्रीज हो जाती है, टक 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 की आवाज़। साउंड भी गाड़ी बढ़िया निकालती है। कैस्ट्रॉल पावर उनको पहली बार जब मैंने यूज किया, करीब मैंने अपनी बाइक को 3,000 किलोमीटर चलाया। उसके बाद इस बार भी मैंने कैस्ट्रॉल का पावर वन ही यूज किया है। 2.5 लीटर के पैकेट में आता है, करीब 950 रुपये का आपको मार्केट में मिल जाएगा। उसका ग्रेड आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि किस ग्रेड का है। ग्रेड दूसरा मत डलाइएगा, क्योंकि इनफील्ड में थोड़ा सा अलग ग्रेड पड़ता है, तो आप फ़ोटो में ग्रेड देख लीजिएगा। वो लिक्विड गन और मोटुल से कैस्ट्रॉल पावर वन मेरे विचार में ज़्यादा अच्छा रहता है। बाकी जब आप यूज करेंगे आपको खुद ही पता चल जाएगा। थैंक यू। ये मेरी बाइक में की ट्यूनर एक्स्ट्रा एलईडी मैंने इंस्टॉल करवा रखी है। इंस्टॉलिंग की वीडियो मैं पहले डाल चुका हूँ। ये देखिए, ये इग्निशन से ही ऑन होती है। इसका स्विच अलग से लगा रखा है, 40-50 रुपए का होता है। ये ऑन, ये देखिए ऑफ, ऑन ऑफ। आप अपनी गाड़ी में ज़रूर से 1 या 2 एलईडी ज़रूर इंस्टॉल कराएं, क्योंकि ये केवल फैशन के लिए नहीं होती। मान लीजिए आप लॉन्ग रोड पे हैं, कभी अकस्मात आपकी गाड़ी की हेडलाइट ख़राब हो जाती है, तो आपके पास ये एलईडी अगर इंस्टॉल है तो आपके पास बहुत अच्छा विकल्प रहेगा लाइट के लिए। ये देखिए, तो आप 1 या 2 एलईडी ज़रूर से इंस्टॉल कराएं, ये ज़रूरी भी होती है आपकी बाइक के लिए। देखिए पावर बटन पड़ा हुआ है इसमें, स्टैंडर्ड है, की स्टार्टिंग है, स्टार्टिंग इजी हो जाती है। मुझे तो अच्छा लगा, अब आप यूज करिएगा तो देखिएगा आपको कैसा लगा।